तो हमने बहुत सारे पटाखा चला दिए हैं, अब ये लास्ट पटाखा बच रहा है भाई, ये भी चलाने वाले हैं। देख ये दीपक है अपना, इन पे फेंकेंगे अपन, फेंक दे क्या? अरे मैं इधर नहीं तो ब्लॉग बनाने लगूंगा, इधर फेंकूंगा भाई, इस साइड से। चल गए चल गए चल। हैप्पी दिवाली।